வெல்கம் பேக் மை சேனல். இந்த வீடியோவில் எதை பற்றி பார்க்க போகிறோம்னாக்கா, நேற்று வந்து டிஃபென்ஸ் மினிஸ்டர் ராஜ்நாத் சிங் அவர்கள் வந்து லோக்சபாவில் வந்து ஒரு பில் ஒன்று பாஸ் பண்ண முடியாத பேசினாங்க. ஸோ அது வந்து இன்டர் சர்வீசஸ் ஆர்கனைசேஷன் கமாண்ட் அண்ட் கண்ட்ரோல் அண்ட் டிசிப்ளின் 2023. ஸோ இந்த பில் பாஸ் ஆகிட்டு இது வந்து சட்டமானாக்கா டிஃபென்ஸு ஆர்மி நேவியில் என்ன மாற்றம் வரும்னு தான் இந்த வீடியோவில் பார்க்க போகிறோம். ஸோ ஃபஸ்ட் டைம் நம்ம சேனல் பார்க்குறவங்க மறக்காமல் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணிங்க, இந்த வீடியோ பிடிச்சிருந்தா லைக் பண்ணுங்கள், மேக்ஸிமம் ஷேர் பண்ணுங்கள். இன்டர் சர்வீசஸ் ஆர்கனைசேஷன் கமாண்ட் அண்ட் கண்ட்ரோல் அண்ட் டிசிப்ளின் இந்த பில் 2023 இந்த பில் வந்து பாஸ் ஆகிட்டு இது வந்து சட்டமான பிறகு பார்த்தீங்கன்னாக்கா ஆர்மி நேவி ஏர்ஃபோர்ஸில் வந்து பார்த்தீங்கன்னாக்கா ஒரே சட்டமாக இருக்கும். இப்போ வந்து தனித்தனி சட்டமாக இருக்குது, ஒரு ஒரு படைக்கும் ஒரு ஒரு சட்டம் இருக்குது. ஸோ அந்த மாதிரி இல்லாமல் முப்படைக்கும் ஒரே சட்டமாக வந்து மாறும். இப்போ நம்ம வந்து ஆர்மியில் இருக்கிற சட்டம் பார்த்தீங்கன்னாக்கா அது வந்து வெள்ளக்காரன் ஆட்சியில் வெள்ளக்காரனால் எழுதுன சட்டம். அது நம்மளை அடிமைப்படுத்தி நடத்துவோம், நம்ம உரிமையை வந்து அவங்கக்கிட்ட வந்து கேட்டு வாங்கக்கூடாது, அதே போல் அவங்களுக்கு எதிராக எந்த ஒரு செயலையும் நம்ம செய்யக்கூடாது அப்படின்றதுனால தான் அந்த சட்டத்தை எழுதி நம்மளை வந்து அடிமையாகவே நடத்தியிருந்தாங்க வெள்ளக்காரங்க. அதே சட்டம் தான் இப்பவும் ஆர்மியில் இருக்குது. ஒரு 40% பார்த்தீங்கன்னாக்கா இப்பவும் அந்த 40% மேலேயே பார்த்தீங்கன்னாக்கா இப்பவும் அந்த மாதிரி தான் நடந்துட்டுருக்கு. ஸோ ஒரு அடிமைத்தனத்துலேருந்து மாற்றங்களை கொண்டு வரும்போது இந்த மாதிரி பில்லெல்லாம் வரத்தை நம்ம வந்து வரவேற்கணும். ஸோ இந்த பில்லு வந்த பிறகு பார்த்தீங்கன்னாக்கா மூணு படைங்களுக்கும் ஒரே சட்டம் ஆகிடும். ஸோ அப்போ வந்து பார்த்தீங்கன்னாக்கா மூணு படைங்களுக்கும் ஒரே சட்டமாக இருக்கும்போது ஒரு கம்பைன்டு ஃபோர்ஸாக இருக்கும். இப்போது வந்து தனித்தனி சட்டமாக இருக்கும்போது அது வந்து கம்பைண்டாக இருக்கிறதுக்கு சான்ஸ் இல்லை. ஸோ ஒரே சட்டமாகும்போது பார்த்தீங்கன்னாக்கா அது கம்பைண்டாக இருக்கும். கம்பைண்டாக இருக்கும்போது பார்த்தீங்கன்னாக்கா அதோடய பவர் வந்து இன்னுமே அதிகமாகும். ஏன்னா ஒரு குச்சியை வந்து உடச்சிடலாம், பல குச்சிகளை சேர்த்து உடைக்கிறது ரொம்ப கஷ்டமாக இருக்கும். ஸோ அந்த மாதிரி கம்பைனாக இருக்கும்போது நம்மளுக்கு வந்து இன்னும் பலம் இன்னும் அதிகமாகும். டிஃபென்ஸ் மினிஸ்டர் ராஜ்நாத் சிங் அவர்கள் பார்த்தீங்கன்னாக்கா 4 ஆகஸ்ட்டில் வந்து நேற்று பில்லு இந்த பில்லை வந்து பாஸ் பண்ணாங்க லோக்சபாவில். இந்த பில்லு பாஸ் ஆகிட்டு சட்டமாக ஆகும்போது ரொம்ப பெரிய மாற்றம் வர்றதுக்கான சான்ஸ் இருக்குது. ஏன்னா இப்போ இருக்க நம்ம ட்ரஸ்ட்டில் நிறைய பேர் வேலை பண்ணிகிட்ருக்காங்க. அந்த ட்ரஸ்ட் ரிலீஃப்கள் அந்த ட்ரஸ்ட்டெல்லாம் இல்லாமல் ஒரு சுதந்திரமான சர்வீஸ் பண்ணுறதுக்கான சான்சஸ் வந்து நிறைய இருக்குது. ஸோ வாங்க, ராஜ்நாத் சிங் அவர்கள் என்ன லோக்சபாவில் பேசினாங்க அந்த வீடியோ ஃபுல்லாக பார்க்கலாம். இந்த வீடியோ பிடிச்சிருந்தா லைக் பண்ணுங்க, ஷேர் பண்ணுங்க, மறக்காம நம்ம சேனல் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்க. கமாண்ட் அண்ட் கண்ட்ரோல் அண்ட் டிசிப்ளின் பில் 2023 பர் விசார் கிய ஜானே கா மே பிரஸ்தாவ் கர்த்தா ஹூம். இசி கே சாத் ஹி மானி சபாபதி மஹோதய, மே அப்னே குச் விசார் பீ இஸ் சம்பந்த் மே வியக்த் கர்னா சாஹதா ஹூம் கி ஹமாரே பிரதான் மந்திரி ஸ்ரீ நரேந்திர மோடி ஜி கே நேத்ருத்வ மே சர்க்கார் லகாதார் நய நய ரிஃபார்ம்ஸ் கே மாத்யம் சே ராஷ்ட்ர கோ சசக்த பனானே கி கோஷிஷ் கர் ரஹி ஹை. ஔர் சாரா தேஷ் ஜான்தா ஹை कि पिछले कुछ वर्षों में सरकार ने लगभग हर क्षेत्र में नई नई पहलें की हैं. पुराने अनेक कानूनों को जहां हमने समाप्त किया है, वहीं पर जहां जरूरत पड़ी है पुराने जो नियम और कानून रहे हैं उन नियम और कानूनों में हमने संशोधन भी किया है. लोकसभा में पेश किया गया इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशन कमांड एंड कंट्रोल एंड डिसिप्लिन बिल 2023 भी उसी कड़ी में एक यह बहुत ही इम्पॉर्टेंट बिल है. सभापति महोदय, यह बिल दो महत्वपूर्ण मकसदों को एक साथ पूरा करता है. यह हमारी आर्म फोर्सेस के तीनों अंगों के बीच इंटीग्रेशन तथा ज्वाइंटनेस की दिशा में बढ़ाया गया एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है, जिससे वे भविष्य की चुनौतियों का एकजुट और एकीकृत तरीके से मुकाबला कर सकें. यह एक ऐसा वातावरण बनाने में निश्चित रूप से हमारी यह मदद करेगा जो हमारे इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशंस में अनुशासन को मजबूत करेगा. मैं इन दोनों महत्वपूर्ण पहलुओं पर माननीय सदस्यों का ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा. सभापति महोदय, यह सर्वविदित है अनुशासन यह सेना की आत्मा होती है. यह उनके चरित्र और संकल्प को भी मजबूत करता है. यह आत्मविश्वास को बढ़ावा देने के साथ साथ एक यूनिट या इस्टेब्लिशमेंट के सैनिकों को एकजुट करने में भी मदद करता है. सभापति महोदय, इसलिए कभी किसी परिस्थिति में अनुशासनहीनता का कोई मामला सामने आता है तो उसके बारे में निर्णय जल्द से जल्द या आवश्यक हो जाता है. इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशन कमांड कंट्रोल एंड डिसिप्लिन बिल 2023 किसी इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशन में डिसिप्लिन बनाए रखने के लिए त्वरित कार्रवाई किए जाने का एक प्राविधान करता है. अध्यक्ष महोदय, वर्तमान में भारतीय सेना, नौसेना और हमारी वायुसेना के पर्सनल अपने रेस्पेक्टिव एक्ट
அர்த்தாத் ஆர்மி ஆக்ட் 1950, நேவி ஆக்ட் 1957 तथा एयरफोर्स एक्ट 1950 और उसके तहत बनाए गए रूल्स एंड रेगुलेशंस के अनुसार गवर्न होते हैं। सभापति महोदय, जिस समय ये कानून बने थे उस समय अधिकांश सर्विस ऑर्गेनाइजेशंस में पर्सनल्स सेना के एक ही अंग से होते थे। तदनुसार इन एक्ट में निहित प्रोविजंस को एक स्पेसिफिक सर्विस के यूनिक वर्किंग एनवायरमेंट को ध्यान में रखते हुए तैयार किया गया था। परिणाम स्वरूप इन एक्ट्स के तहत कमांडर इन चीफ या ऑफिसर इन कमांड अपनी डिसिप्लिनरी और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स का प्रयोग अपनी ही सर्विस के पर्सनल पर कर सकते हैं। उन्हें दूसरी सर्विसेज से संबंधित पर्सनल जो उनके संगठन में कार्य कर रहे हैं पर डिसिप्लिनरी और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स का प्रयोग करने का अधिकार नहीं है। सभापति महोदय, इन प्रोविजंस के कारण एक विशेष स्थिति तब उत्पन्न होती है जब विभिन्न सर्विसेज के पर्सनल किसी इंसिडेंट में इन्वॉल्व होते हैं और उन पर डिसिप्लिनरी और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन के लिए इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशंस में कार्यरत पर्सनल को उनके पैरेंट सर्विस यूनिट्स में वापस भेजने की आवश्यकता पड़ जाती है। इसमें न केवल अधिक समय लगता है बल्कि पर्सनल की आवाजाही के कारण धन भी व्यय होता है और उनको न्याय मिलने में भी स्वाभाविक रूप से देर होती है। इसके अलावा सभापति महोदय, एक ही ऑफेंस के लिए अलग अलग जगहों की एडुकेटिंग अथॉरिटीज के अलग अलग निर्णय के कारण स्वाभाविक रूप से विसंगतियां भी पैदा होती हैं। इसलिए सभी इंटर सर्विस ऑर्गेनाइजेशंस के प्रमुखों के लिए उनके ऑर्गेनाइजेशंस में डिसिप्लिन को बनाए रखने के लिए और उनके कर्तव्यों के उचित निर्वहन के लिए एक इनेबलिंग एक्ट बनाने की आवश्यकता महसूस की गई है। तदनुसार आर्मी, नेवी और एयरफोर्स से इनपुट्स लेकर मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस के परामर्श से इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशंस कमांड कंट्रोल एंड डिसिप्लिन बिल 2023 को ड्राफ्ट करने के लिए एक कमेटी गठित की थी। हम लोगों ने संयुक्त रूप से या एकजुट होकर कार्य करने के लिए इंटीग्रेशन की यह आवश्यकता स्वाभाविक रूप से पड़ती ही पड़ती है और ज्वाइंटनेस को प्रमोट करने के लिए जो भावना होनी चाहिए, मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं वह भावना इस बिल में निहित है। यह इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशंस के प्रमुखों को बेहतर डिसिप्लिनरी और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स जो मिलना चाहिए वह यह प्रदान करता है, जिससे वे अपने ऑर्गेनाइजेशंस में प्रभावी कमांड कंट्रोल व डिसिप्लिन बना सकेंगे और हमारे सुरक्षा ढांचे को और भी अधिक मजबूत कर सकेंगे। अध्यक्ष महोदय, मैं इस सदन को आश्वस्त करना चाहता हूं, सैन्य सुधारों की दिशा में यह बिल एक महत्वपूर्ण पड़ाव है और इस बिल में कोई अतिरिक्त वित्तीय प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, यह भी इस सदन को मैं सूचित करना चाहता हूं। अध्यक्ष महोदय, मैं आपकी अनुमति से इस इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशन कमांड कंट्रोल एंड डिसिप्लिन बिल 2023 विधेयक पर विचार करने का मैं प्रस्ताव करता हूं।